So hi everyone. So today's topic of our discussion is the second part of tetracyclines. है ना, हमने first part के अंदर mechanism of action of tetracyclines, what are the drugs in the tetracyclines category, classification, mechanism of resistance, कैसे वहाँ resistance आया. So we have learned the basics about tetracyclines. With this, I move forward to the second part of tetracyclines. अब हमें ये पता होना चाहिए कि route of administration कैसे हैं, tetracyclines कैसे कैसे दिए जाते हैं. So orally tetracyclines दिए जाते हैं. कौन कौन से tetracyclines you can give orally, that is tetracycline, dimethylcycline, doxycycline, minocycline. But nowadays the preferred tetracycline is tigecycline. Tigecycline is given IV. Very very important thing you should be remembering ki IV tigecycline diya jata hai. Agar aapse MCQ mein question aata hai, name a tetracycline is given through the IV route aur baki sare options mein hai aur tigecycline bhi hai, then the IV preferred is, this is the question you should be knowing. Theek hai, to tigecycline hame pata hona chahiye. Then with this I move forward to the next thing, which is, so the next important question which is asked is tetracyclines never given IM. This is perfectly fine ki tetracyclines ko kabhi IM nahi diya jata. Kyun nahi diya jata? Humne upar IV aur oral ki baat kari hai, but IM ki baat nahi kari hai, because it is painful and has poor absorption. ये बहुत ही poorly absorb होता है और painful at the site of administration होता है, so that is why it is not given. Then I move forward to the pharmacokinetics, जो आपको पता होना चाहिए, because this is also important question in your theory exam. आपका why reasoning questions जो आते हैं आपको explain wise वाले, उसमें ये question पूछा जाता है कि उसको खाने के साथ क्यों नहीं देना चाहिए, milk के साथ क्यों नहीं देना चाहिए, aluminium ions के साथ, calcium, antacids, या फिर डायरी के प्रोडक्ट्स के साथ क्यों नहीं देना चाहिए. सो यू शुड बी नोइंग द आंसर्स. इट इज़ नेवर गिवन विद, क्योंकि वो उनके एब्जॉर्प्शन इम्पेयर करता है, इट कॉजेज द चिलेशन ऑफ द आयंस एंड लीडिंग टू नॉट एब्जॉर्प्शन ऑफ द टेट्रासाइक्लिन. सो वी नेवर प्रेफर गिविंग टेट्रासाइक्लिन्स अलॉन्ग विद फूड और एनी ऑफ द डाइवेलेंट आयंस और डायरी प्रोडक्ट्स, राइट. इंपॉर्टेंट थिंग अबाउट मीनोसाइक्लिन विच यू शुड बी नोइंग इज, इट इज़ हाईली कॉन्सेंट्रेटेड इन tears and saliva. Tetracyclines के बारे में मैंने बात कर ली, it causes the chelation with the calcium, and because it causes chelation with the calcium, it also causes damage to the growing bones and teeth. It causes discolorations of the teeth, and that is why again this becomes a question, very very important questions of the tetracyclines. T for tetra, T for teeth. ठीक है, तो हम याद रखेंगे टी एंड टी का कॉम्बिनेशन, इट इज नेवर कंबाइंड बिकॉज इट कॉजेज डिसकलरेशन एंड डैमेज टू द बोन्स एंड टीथ. ठीक है, एंड इट इज ऑल्सो अवॉइडेड इन प्रेग्नेंट फीमेल और द चिल्ड्रन विच आर लेस देन 8 ईयर्स ऑफ एज. सो नाउ वी मूव फॉरवर्ड टू द एलिमिनेशन ऑफ टेट्रासाइक्लिन्स. देखो, टेट्रासाइक्लिन्स को कैसे एलिमिनेट कर सकते हैं, थ्रू यूरिन और बाइल. बट द प्रेफर्ड टेट्रासाइक्लिन्स आर डॉक्सीसाइक्लिन एंड टीगेसाइक्लिन. इसके अंदर इंपॉर्टेंट आपको क्या याद रखना है, दीज आर एक्सक्रीटेड थ्रू नॉन रीनल मैकेनिज्म्स. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. क्यों? क्योंकि ये हमें किस चीज़ में फ़ायदा देगा, कोई भी रीनल फेलियर का पेशेंट है, किडनी डैमेज या फिर किडनी डैमेज वाला पेशेंट है, तो आप उसके अंदर ये प्रेफर कर सकते हैं. To make the uses very very easy and memorable for you, there is a mnemonic, at last rest in peace MBBS. इसको ऐसे के ऐसे ही याद रख लो, at last rest in peace MBBS. जितना भी रेड कलर में मार्क्ड है वो सारे आपको mnemonic या यूजेस मिल जाएंगे, जो भी हम टेट्रासाइक्लिन्स के बोलते हैं. आजकल टेट्रासाइक्लिन्स आर नॉट वेरी वेरी प्रेफर्ड ड्रग, एक्सेप्ट मीनोसाइक्लिन, डॉक्सीसाइक्लिन और मे बी टीगेसाइक्लिन, बट उसके अलावा बहुत ज़्यादा जगह पे नहीं दी जाती है. जैसे रिकेट्सिया रिलैप्सिंग फीवर में दी जाती है, या एक्ने के ट्रीटमेंट में, प्लैग, मलेरिया, ब्रूसेलोसिस, SIADH, इन सारी जगह पे, जैसे SIADH इज सिंड्रोम ऑफ इनअप्रोप्रिएट ADH, तो वहाँ पे कौन सा ड्रग दिया जाता है, डिमेक्लोसाइक्लिन. सो दीज आर बेयर मिनिमम यूजेस जो आपको याद रखने हैं अबाउट द टेट्रासाइक्लिन्स. ओके, सो नाउ यू हैव टू रिमेंबर अबाउट द एडवर्स ड्रग रिएक्शंस विच आर कॉज्ड बाय द टेट्रासाइक्लिन्स. देखो, टेट्रासाइक्लिन्स आर नॉट वेरी प्रेफर्ड नाउअडेज बिकॉज दे कॉज अ लॉट ऑफ साइड इफेक्ट्स. दे डोंट जस्ट कॉज नॉजिया, वॉमिटिंग, डायरिया, बट लिवर टॉक्सिसिटी, किडनी टॉक्सिसिटी, यहाँ तक लोकल टिश्यू की टॉक्सिसिटी सब कुछ कॉज करती हैं, फोटोसेंसिटिविटी कॉज करती हैं. सो दीज आर नॉट रियली प्रेफर्ड कि अगर हम कोई भी इन्फेक्शन ट्रीट करने के लिए आप कुछ दे रहे हो तो आपको ये सारे एडवर्स इफेक्ट हो. अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्पॉटिंग क्वेश्चन, दिस यू
शुड बी रिमेम्बरिंग, जितने भी सेकेंड प्रॉफ के बच्चे हैं आपको ये पिक्चर याद रखनी है बिकॉज इट शोज़ द डिसकलरेशन ऑफ द टीथ. हम ये बात कर चुके हैं कि टी फॉर टेट्रासाइक्लिन, टी फॉर टीथ, एंड इट कॉजेज फीटल टीथ डैमेज एज वेल एज प्रेगनेंसी में भी नहीं देना है. और वैसे भी ये ग्रोथ रिटार्डेशन भी बच्चों की करता है, चिल्ड्रन में लेस देन 8 ईयर्स नहीं देते हैं बिकॉज इट कॉजेज डिसकलरेशन ऑफ टीथ. सो ऑल दीज थिंग्स वी हैव डिस्कस्ड ऑलरेडी, बट अगेन आई एम टेलिंग यू अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्पॉटिंग क्वेश्चन विच यू शुड बी रिमेंबरिंग. टेट्रासाइक्लिन के साथ आपको हमेशा याद रखना है, ठीक है. सो अगेन देयर इज अ निमोनिक फॉर रिमेंबरिंग द ADRs ऑफ द टेट्रासाइक्लिन्स. अब ADRs के अंदर कैसे याद रखोगे, टेट्रा मीन्स चार, तो हम यहाँ पे कैसे याद रखना चाह रहे हैं, कपिल देव इज द निमोनिक. कपिल देव चौके छक्के मारता है, सो दीज आर द एडवर्स ड्रग रिएक्शन निमोनिक विच इज़ टेट्रासाइक्लिन का, ठीक है. अब आपको क्या याद रखना है, किडनी फेलियर भी करा सकता है, फोटो सेंसिटिविटी, डायबिटीज़, इंसिपिटस, लिवर टॉक्सिसिटी, डेंटेशन, बोन डिफेक्ट या वेस्टिबुलर डिसफंक्शन. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपसे पूछा जाता है. हमको कभी भी एक्सपायर्ड टेट्रासाइक्लिन नहीं देनी है बिकॉज दे कॉज फैनकोनी सिंड्रोम, ठीक है. रीनल ट्यूबुलर एसिडोसिस या डैमेज कर देता है तो किडनी फेलियर हो जाता है पेशेंट का, इसलिए वी नेवर प्रेफर गिविंग एक्सपायर्ड टेट्रासाइक्लिन. वैसे तो कोई भी एक्सपायर्ड ड्रग नहीं देनी होती, बट दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग विच यू शुड बी रिमेंबरिंग. सो दीज आर ऑल द निमोनिक्स विच यू शुड बी नोइंग अबाउट द टेट्रासाइक्लिन्स. विद दिस आई मूव फॉरवर्ड टू टीगे साइक्लिन. इस पर डायरेक्ट शॉर्ट नोट आता है MBBS सेकेंड प्रॉफ के बच्चों को. टीगे साइक्लिन इज ऑल्सो वन ऑफ द सेमी सिंथेटिक डेरीवेटिव ऑफ मीनोसाइक्लिन. अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट टू रिमेंबर. बट इसको एक डिफरेंट क्लासिफिकेशन या डिफरेंट कैटेगरी में उसने डिफाइन करा है. इट इज़ द फर्स्ट ग्लिसाइल साइक्लिन, जो आपको याद रखना है. इट इज़ द फर्स्ट ग्लिसाइल साइक्लिन एंड सेमी सिंथेटिक डेरीवेटिव ऑफ द मीनोसाइक्लिन विच यू शुड बी रिमेंबरिंग. ओके, द सेकेंड पॉइंट विच इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू रिमेंबर इज, हम पहले बात कर चुके हैं टीगे साइक्लिन इज द ओनली प्रेफर्ड IV एडमिनिस्ट्रेशन ड्रग. और कैसे देना होता है इसको, 100 mg लोडिंग डोज, 50 mg इज टू बी फॉलोड एवरी 12 आवरली. देन आपको कौन सी जगह पे इसको देना है, आपको टीगे साइक्लिन MDR वाली जगह पे देना है जहाँ पे भी मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट पैथोजेंस आ गए हैं, वो कैसे भी ठीक नहीं हो रहे हैं, जैसे MRSA हो गया, VRSA हो गया, ये वाले जो सारे इन्फेक्शंस होते हैं वो किसी भी ट्रीटमेंट से ठीक नहीं अगर हो रहे हैं, देन लास्ट रिजॉर्ट और द रिजर्व ड्रग फॉर आस इज टीगे साइक्लिन, ठीक है. नाउ आर प्रेफर्ड थिंग इज कि हमें पता लग गया MRSA VRSA के ट्रीटमेंट्स में हम इसको देते हैं. अब इसको कहाँ दिया जाता है, सो FDA ने किस कहाँ कहाँ पे इसको अप्रूव कर दिया है टीगे साइक्लिन को. इट इज़ अप्रूव फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ स्किन एंड स्किन स्ट्रक्चर्स इन्फेक्शंस एंड इंट्रा एबडोमिनल इन्फेक्शंस, उन सारी जगह पे आप टीगे साइक्लिन दे सकते हैं. दीज आर ऑल द एडिशनल पॉइंट्स विच यू हैव टू राइट अबाउट टीगे साइक्लिन अलॉन्ग विद द सेम मैकेनिज्म ऑफ एक्शन जो हम पीछे पढ़ चुके हैं, विच रिमेन्स द सेम फॉर ऑल द टेट्रासाइक्लिन्स. ओके, नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड विद द प्रिकॉशंस. प्रिकॉशंस के अंदर आप हम कितना डिस्कस कर चुके हैं कि प्रेगनेंसी में नहीं देना, लैक्टेशन में नहीं देना, चिल्ड्रन में नहीं देना, हिपैटिक किडनी फेलियर वाले पेशेंट्स में नहीं देना, हिपैटिक इंसफिशियंसी में नहीं देना, फैनकोनी सिंड्रोम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट कि जहाँ पे भी एक्सपायर्ड टेट्रासाइक्लिन है वहाँ पे नहीं देना, या आउटडेटेड टेट्रासाइक्लिन अगर लिखा हुआ आ रहा है बिकॉज इट फॉर्म्स डिफरेंट मेटाबोलाइट्स, मतलब वो एपी टेट्रासाइक्लिन, एनहाइड्रो टेट्रासाइक्लिन या एनहाइड्रो एपी टेट्रासाइक्लिन बन जाता है, जिसकी वजह से वो किडनी डैमेज कर देता है. इट कॉजेज ग्लाइकोस यूरिया, प्रोटीन यूरिया एंड अमाइनो एसिड यूरिया. सो इट इज़ नेवर प्रेफर्ड. अनदर थिंग विच यू हैव टू रिमेंबर इज कि हमें कभी भी टेट्रासाइक्लिन एंड पेनिसिलिन मिक्स नहीं करना होता बिकॉज इट कॉजेज द इनएक्टिवेशन ऑफ द टोटल प्रोडक्ट. सो इसीलिए दीज आर द बेयर मिनिमम प्रिकॉशंस विच यू नीड टू रिमेंबर अबाउट टेट्रासाइक्लिन. डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू द ड्रग डॉक्टर चैनल फॉर मोर फार्माकोलॉजी रिलेटेड टॉपिक्स एंड अपडेट्स. थैंक यू सो मच. बाय बाय.